मैसेंजर में वीडियो कॉलिंग के साउंड को प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करिए आप सभी का टेक्नोलॉजी यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आप मैसेंजर में वीडियो कॉलिंग साउंड प्रॉब्लम का कैसे आप अपने फ़ोन में फिक्स कर सकते हैं, आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। ठीक है, तो वीडियो के साथ बने रहिए और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। तो आइए पहले अपने मैसेंजर को ओपन कर लीजिए हमें, और उसके बाद आपको जाना है आपके प्रोफाइल में। और प्रोफाइल में जाने के बाद आपको नीचे जाना है और यहाँ में आपको नोटिफिकेशन एंड साउंड में क्लिक कर देना है। ठीक है, और उसके बाद आपको यहाँ में नोटिफिकेशन साउंड दिखाई दे रहा होगा, उसमें आप क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ में आप नोटिफिकेशन साउंड को इनेबल कर सकते हैं, किसी भी साउंड को आप यहाँ में चूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद आप जाइए रिंगटोन में, और रिंगटोन में जाने के बाद आपको यहाँ में बहुत सारे मिल जाएंगे आपको नोटिफिकेशन साउंड, और आपको यहाँ से भी किसी एक को चूज़ कर लेना है। और उसके बाद जाना है आपको मैनेज नोटिफिकेशंस में। तो यहाँ में चले जाइए आप, और उसके बाद आपको जाना है अदर्स में, आपको नीचे दिखाई दे रहा होगा, और उसमें जाके आप यहाँ रिंगटोन में चूज़ कर लीजिए। और यहाँ में आपको बहुत सारे नोटिफिकेशन के साउंड जो है यहाँ में मिल जाएगा। और उसके बाद आप यहाँ से एक तो सेलेक्ट कर लीजिए। और उसके बाद आपको फिर भी सेम प्रॉब्लम हो रहा है, तो आपको क्या करना है, आप सिंपली अपनी सेटिंग्स को ऑन कर लीजिए। आप सेटिंग्स में चले जाइए। यहाँ में अपने फ़ोन के सेटिंग्स में जाने के बाद आपको मैनेज ऐप्स या मैनेज ऐप्स और आपको मिलेगा एप्लीकेशन मैनेजर, तो आप उसमें चले जाइए। तो यहाँ में आने के बाद आपको मैसेंजर को सर्च करना है। तो ये थोड़ा टाइम ले रहा है लोडिंग होने में, तो थोड़ा वेट कर लेते हैं इधर यहाँ में। और उसके बाद ये आपको यहाँ में ढूंढना है मैसेंजर, तो यहाँ में आप सर्च कर लीजिए मैसेंजर। तो आप मैसेंजर मिल चुका है, यहाँ में चले जाइए। और इसके बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ में ऐप्स परमिशन में एक बार चल के देख लेना है। ठीक है, और उसके बाद आपको सब परमिशन इनेबल रखना है। तो आप आपको क्या करना है, आप स्टोरेज में चले जाइए, और उसके बाद यहाँ में आपको कैशी क्लियर कर देना है। ठीक है, और उसके बाद आपको यहाँ में जाके यहाँ में क्लियर कैशी और क्लियर डाटा कर देना है। और आप यहाँ पे मैनेज स्पेस में आप चले जाइए, और उसके बाद यहाँ में आपको ओके कर देना है। और उसके बाद आपका जितने भी डाटा है वो क्लियर हो जाएगा मैसेंजर में, और सब रिस्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से आप अपने मैसेंजर में साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको वीडियो समझ में आ गया होगा, और आपको अभी भी कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो आप कमेंट कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग।